Question number 21. Question statement reads, if frequency of the incident light is constant, then choose the correct option. तो यहाँ पे frequency आपका new is equal to constant है. That a constant frequency and this frequency is more than the threshold frequency, then you know it well. The photocurrent is directly proportional to intensity. So photocurrent versus intensity, that graph will be a straight line through origin. तो option 1 में जो graph है, बिल्कुल correct graph है. दूसरा ऑप्शन टू पे चलते हैं. मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ई मैक्स, आइंस्टाइन्स फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन याद होगा, दैट इज एच न्यू माइनस फाई. द फ्रीक्वेंसी इज कांस्टेंट, सो एच न्यू इज कांस्टेंट. वर्क फंक्शन फॉर द गिवन मटेरियल इज ऑलवेज ए कांस्टेंट, सो एच न्यू माइनस फाई इज ऑल्सो ए कांस्टेंट. सो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वर्सेज इंटेंसिटी का ग्राफ बनाओगे तो भी तो कॉन्स्टेंट ग्राफ आएगा, तो ये भी तो करेक्ट है. तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन इंडिपेंडेंट ऑफ द इंटेंसिटी, यहाँ पे इंटेंसिटी का कोई रोल नहीं है, सिर्फ इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी एंड वर्क फंक्शन ऑफ द मटेरियल पे डिपेंड करता है. देन मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वर्सेस अगर फ्रीक्वेंसी का ग्राफ होता, यहाँ पे इंटेंसिटी लिखा है, इनका कोई रिलेशन नहीं है, तो ये ग्राफ होता. यहाँ पे अगर फ्रीक्वेंसी होता तो ये ग्राफ आपका करेक्ट होता, लेकिन यहाँ पे इंटेंसिटी लिखा है. मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि ई मैक्स इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं करता, इंटेंसिटी चेंज करने से मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं. So correct option is option number 4. Question number 22. Question statement reads, the ratio of de Broglie wavelength of molecules of helium at 27 degree centigrade, 27 degree means 300 Kelvin, and hydrogen at 227 plus 273, that is 500 Kelvin, is under root 2 plus A upon 2A. The value A is, so directly from the equation of the de Broglie wavelength, and you know the wavelength in terms of temperature, that is h upon 3m kT square root. So de Broglie wavelength is inversely proportional to square root of mass of the molecule and the temperature. So lambda of helium He divided by lambda of hydrogen H is equal to mass of hydrogen molecule, temperature of hydrogen divided by mass of helium, temperature of helium. Inversely है, तो ऐसा आएगा. And this ratio is given, that is 2 plus A upon 2A का root over. Right hand side values of substitute करो. Mass of hydrogen 2 AMU. Temperature of hydrogen 500 divided by mass of helium 4 AMU multiplied by temperature is 300 and square root. So that is coming out to be 5 upon 6. Square root. Okay, so now remove the square root and rearrange, then you will get A is equal to 3. So correct option is option number 1. Question number 23. Question statement reads, if the ratio of de Broglie wavelengths of a proton and an alpha particle is 1:3, then यहाँ पे ratio of kinetic energy और ratio of velocities का values options में given है, और आपको इसमें से correct choose करना है. तो काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी से डी ब्रोगली वेवलेंथ का रिलेशन लिखता हूं एक्सप्लिसिटली सबके लिए. तो इसे लिखते हो आप एच बाई मोमेंटम, एच बाई एम भी लिखते हो, मास इनटू स्पीड. और मोमेंटम आपका जनरल एक्सप्रेशन याद होगा, स्क्वायर रूट ऑफ 2 ME इज द काइनेटिक एनर्जी. सो एच अपॉन 2 ME का रूट ओवर, इसको भी आप यूज कर सकते हो. क्लियर? सो यहां पर डी ब्रोगली वेवलेंथ ऑफ प्रोटॉन and de Broglie wavelength of alpha particle, इनका रेशियो है 1:3. तो पहले काइनेटिक एनर्जी कंपेयर करते हैं. लैम्डा ऑफ हाइड्रोजन अपन लैम्डा ऑफ अल्फा, और काइनेटिक एनर्जी वाला फॉर्मूला यूज करता हूं. तो मास ऑफ अल्फा, एनर्जी ऑफ अल्फा डिवाइडेड बाय मास ऑफ प्रोटॉन एंड काइनेटिक एनर्जी ऑफ प्रोटॉन का रूट ओवर. इसको रीअरेंज करता हूं मैं. So kinetic energy of proton divided by kinetic energy of alpha particle, that will coming out to be mass of alpha particle divided by mass of hydrogen multiplied by lambda of alpha particle, lambda of hydrogen inka whole square. Square root hai, hataoge to square to aayega. Main substitute karta hu. So that is equal to mass of alpha 4 times the proton, 4 by 1. Lambda alpha by h is your 3.
सो ये 3 का होल स्क्वायर, सो ये आ जाता है आपका 36:1। ऑप्शन में है क्या 36:1? नहीं है। काइनेटिक एनर्जी वाले ये दोनों गायब। देन वेलोसिटीज, वेलोसिटी फॉर्म में तो ये इक्वेशन आ जाएगा, सो लैम्डा ऑफ प्रोटॉन डिवाइडेड बाय लैम्डा ऑफ अल्फा इज मास ऑफ अल्फा, वेलोसिटी ऑफ अल्फा डिवाइडेड बाय मास ऑफ प्रोटॉन वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन। रीअरेंज कर लो, वेलोसिटी ऑफ हाइड्रोजन बाय वेलोसिटी ऑफ अल्फा इज इक्वल टू मास ऑफ अल्फा बाय मास ऑफ प्रोटॉन मल्टीप्लाइड बाय लैम्डा ऑफ हीलियम बाय लैम्डा ऑफ प्रोटॉन एंड दैट इज इक्वल टू अल्फा बाय प्रोटॉन 4 एंड दिस इज 3 एंड दिस इज योर 12:1। सो वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन टू दैट ऑफ अल्फा पार्टिकल इज 12:1। सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 24, क्वेश्चन स्टेटमेंट रीड्स, मोनोक्रोमेटिक लाइट ऑफ वेवलेंथ 440 नैनोमीटर इज प्रोड्यूस्ड, सो लैम्डा इज गिवन 440 नैनोमीटर, द पावर एमिटेड बाय द लाइट इज 18 मिलीवाट, तो पावर गिवन है 18 मिलीवाट, द नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड बाय द लाइट बीम इज, एंड अगेन यू नो इट वेल, इफ एन इज द नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड एंड एनर्जी ऑफ इच फोटोन यू नो इट वेल एच न्यू, सो पावर ऑफ द सोर्स इज एन एच न्यू और इट इज रिटन टू बी एन एच सी बाई लामडा। एच सी बाई लामडा इज एनर्जी ऑफ इच फोटोन एंड एन फोटोन्स आर एमिटिंग पर सेकेंड, सो एनर्जी पर सेकेंड हो गया वो जो कि पावर होता है, एन इज इक्वल टू पी लामडा अपॉन एच सी। सारे वैल्यूज गिवेन है 18 मिली वाट 10^-3 वाट आएगा, लामडा 440 नैनोमीटर 10^-9 आएगा, डिवाइडेड बाय एच 6.6 मल्टीप्लाई बाय 10^-34 इनटू सी 3×10^8 मीटर पर सेकेंड, तो इट इज कमिंग आउट टू बी 4×10^16 फोटॉन्स पर सेकेंड। सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन स्टेटमेंट रीड्स, एन इलेक्ट्रॉन इज मूविंग इन सेकेंड एक्साइटेड स्टेट means n is equal to 3 of hydrogen atom, radius of orbit in terms of de Broglie wavelength of electron can be given as, you know the angular momentum quantization in Bohr's model of hydrogen atom, m vn rn is equal to nh by 2 pi, that gives you rn is equal to nh by 2 pi mvn and h by mvn is the de Broglie wavelength of the electron in that orbit, that is n/2π(λ). But here the lambda n is lambda, so this is n/2π λ. यहाँ पे क्वेश्चन में आपको पूछा है n is equal to 3 के लिए, तो n के जगह 3 डाल दो तो 3 lambda by 2π, so correct option is option number 3।